मैं जुड़ के पंद्रह महीने हो गए सर पंद्रह महीने कहा थी ना सर क्या टेंशन बोलो मैं बताती हूँ सर मेरा वजन बहुत था सर अस्सी के जी था मेरा वजन अच्छा और और थायराइड बीपी माइग्रेन कमर का प्रॉब्लम उठने का प्रॉब्लम भी था सर और था क्या सर गुटी हो गई थी हाँ सर यहाँ पे वो वेट कम करने के लिए आई थी सर तो अच्छा। मेरा वेट हाँ दो महीने शुरू के दो महीने में अठारह बीस केजी कम हो गए सर शुरू के दो महीने हाँ सर फिर मेरा माइग्रेन बीपी और थायराइड भी चला गया पता ही नहीं चला कब चला गया तो मैंने कंटिन्यू दो टाइम वर्कआउट संतुलित संतुलित शक्कर आहार दो टाइम ली सर और कैमरा ऑन करके मैंने वर्कआउट की सर बहुत अच्छा नहीं भूलने को आता तो कोई बात नहीं न्यूट्रिशन बोलने का <laughs> आप खुश है हाँ सर बहुत खुश हो मैं क्योंकि आ... अभी वो बीच में मैं नहीं आई छह पांच महीने मैंने ना ज्वाइन नहीं की थी क्योंकि मिस्टर की डेथ हो गई थी ना थोड़ा सा डिप्रेशन में चली गई थी सर इसीलिए ना थोड़ा सा क्या हो गई सर उनको हार्ट अटैक आ गया था ये तो मुझे दोस्तों को मजबूर करता है लोग समझते क्यों नहीं लोग क्यों समझते नहीं लोग खुद को टाइम देने के लिए देखो वो तो चले गए खुद को वक्त नहीं दिया और आज पूरी फैमिली डिस्टर्ब हो गई क्यों क्योंकि उन्होंने खुद को वक्त नहीं दिया मैं यही बार बार कहना चाहता हूं यह समझते लोग बाबा सोता वे दिया अरे ना दा रहे मांग ऐसा तो सर उनको है उन, उनको, उनको है ना बहुत प्रॉब्लम थी उनको शुगर का और बीपी का भी प्रॉब्लम था और ड्यूटी के कारण उनको टाइम नहीं मिलता था और न्यूट्रिशन खिलाई सर उनको बीपी का और शुगर का भी रिजल्ट बहुत अच्छे से निकला था वर्कआउट नहीं कर सकते वर्कआउट करना जरूरी है भी भी पे चले जाते मला हेच सांगायचंय अरे आपण आपली जवानी विकतोय मतरपणासाठी ते मतरपण आपण बघितलं पण नाही आज आपण आपल्या जेवणा सोबत स्वतःला वेळ देत नाही आणि आपण म्हातारपणाचे लक्षण ठेवतोय मात्रप्रेमाला पाहिजे काम आहे मात्रप्रेमाला चांगलं घर पाहिजे अरे ह्या जवाना तुम्ही स्वतःला मारताय तुम्ही आत्महत्या करताय शरीर अन नाही जे होतारपण तुम्ही बघितलंच नाही त्याच्यासाठी तुम्ही आज का त्रास देता आज का धोका वेळ देत नाही जाऊन द्या पूर्ण तुम्ही मॅडम